આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સોળ આ પાઠનું નામ છે ભારતીય સંસ્કૃત મે ગુરુ શિષ્ય સંબંધ સ્વાધ્યાય

जवाब जब रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबल पुरस्कार मिला तब बंगाली लोग अमादेर ठाकुर अमादेर कठोर सपूत राग आलपने लगे तीजो प्रश्न भगवान रामकृष्ण बरसों तक योग्य शिक्षा पाने के लिए क्या करते थे जवाब भगवान रामकृष्ण परम हंस योग्य शिष्य पाने के लिए बरसों तक रो रोकर भगवान से प्रार्थना करते थे चौथा प्रश्न भगवान ईशा का कौन सा कथन सदा स्मरणीय है? भगवान ईशा का यह कथन सदा स्मरणीय है मेरे अनुयायी मुझसे कहीं अधिक महान है और उनकी जुतिया धोने लायक योग्यता भी मुझ में नहीं है पांचवा प्रश्न है गांधी जी किन्हें अच्छे लगते हैं जवाब गांधी जी उन्हें अच्छे लगते हैं जिनमें गांधी जी बनने की क्षमता है और जो उसका अनुसरण करना चाहते है त्यारछी प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के विस्तार से उत्तर लिखिए पहला प्रश्न यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंधों में क्या अंतर आया है जवाब प्राचीन भारत में विद्यालय मंदिर के समान माने जाते थे शिक्षा देना एक आध्यात्मिक कार्य था पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती है शिष्य पुत्र से अधिक प्रिय होते थे परंतु वर्तमान भारत में शिक्षा व्यावसायिक हो गई है गुरु वेतन भोगी हो गए हैं, विद्यार्थी शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते हैं, आज का शिष्य गुरु में परमेश्वर का रूप नहीं देखता इस प्रकार यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंधों में जमीन आसमान का अंतर आ गया है त्यार बीजो प्रश्न पुजारी की शक्ति मूर्ति में कैसे विकसित होने लगी जवाब पत्थर की मूर्ति तो जड़ होती है उसमें चेतना डालने का काम पुजारी करता है मूर्ति की पूजा करने का अर्थ ही उसे चेतनवंत बनाना है पूजा करते समय पुजारी की भावना में जितनी उत्कटता होगी मूर्ति उतनी ही प्रभावशाली होगी पुजारी की भाव पूजा की शक्ति से ही धीरे धीरे मूर्ति में शक्ति विकसित होने लगती है प्रश्न विवेकानंद और रविंद्रनाथ ठाकुर को इस देश में अधिक महत्व कब मिला जवाब विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे आरंभ में उन्हें भारत में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त नहीं हुआ था वे जब अमेरिका गए और उन्होंने वह नाम कमाया तब भारतवासियों ने उन्हें सम्मान देना शुरू किया इसी प्रकार रविंद्रनाथ ठाकुर को यहाँ कोई नहीं जानता था उन्हें जब नोबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया तब बंगाल वासियों ने उनकी प्रतिभा पहचानी वे बंगाल के नहीं सारे देश के लिए गौरव बन गए इस प्रकार विदेशों में सम्मानित होने पर ही विवेकानंद और रविंद्रनाथ ठाकुर को इस देश में महत्व मिला प्रश्न नंबर त्रन आशय स्पष्ट कीजिए पहलू सम्मान पाने वालों से सम्मान देने वाले सम्मान पाने वाले अपने किसी विशेष गुणों के कारण सम्मानित होते ही। जैसे हीरे के गुण की पहचान की जाए तो ही वह बहुमूल्य है यदि न जाए तो वह भी एक पत्थर ही है। उसी तरह सम्मान पाने वालों की विशेषता को परख लिया जाए पहचान लिया जाए तो ही वे सम्माननीय है नहीं तो वे साधारण मनुष्य ही समझे जाएंगे उनकी विशेष उनके विशेषता को समझकर उन्हें प्रकाश में लाने वाले लोग ही उनका सम्मान करते हैं इसीलिए सम्मान पाने वाले से भी सम्मान देने वाले अधिक महान होते हैं प्रश्न जो गुरु से मार खाते हैं उनका भविष्य उज्जवल होगा ही जवाब पढ़ाई के लिए विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में होना जरूरी है गुरु पढ़ा रहे और विद्यार्थी का ध्यान कहीं और है तो वह जो पढ़ाया जा जा रहा है उसे ग्रहण नहीं कर सकता गुरु के मार्ग से विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में लग जाता है इस तरह जब वह एकाग्र होकर पढ़ता है तो उसे सचमुच ज्ञान प्राप्ति होती है उसकी बुद्धि का विकास होता है और उसमें योग्यता आती है ऐसा होने पर ही उसका भविष्य उज्ज्वल होने में संदेह नहीं रहता त्यार प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार પ્રશ્ન ચાર સૂચના કે અનુસાર કાલ પરિવર્તન પેલું વાક્ય છે બીજું વાક્ય છે તેને પૂર્ણ ભૂતકાળનું વાક્ય બનાવીએ તો વાક્ય બનશે શિષ્યો કમ પ્રમુખ રહે ત્રીજું વાક્ય છે તે સામાન્ય ભૂતકાળનું બનાવનું છે તો વાક્ય બનશે ઉપનિષદો મેં આચાર્યોને કહા ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર પાંચ કા અર્થ દે કરે પેલું છે તાકતે રહના તો તેનો અર્થ હશે રહેના વાક્ય મેરે હાથ ટ્રોફી પિતાજી મુજે તાકતે રહ ગયે ત્યાર પછી બીજું છે પસીને કી કમાઈ તો તેનો અર્થ હશે કઠિન પરિશ્રમ કા ફલ વાક્ય ઇન્જિનિયરિંગ કે ડિગ્રી મેરે પસીને કમાઈ હૈ ત્રીજું છે રંગરા વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ નિરોગી અસહાય તો તેનો વિરોધી શબ્દ સહાય વૃદ્ધ તો તેનો વિરોધી શબ્દ થશે યુવા વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ તેના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું કાવ્ય સત્તરની અંદર ત્યાં સુધી આવજો